चलिए दोस्तों, आज हमारे पास एलजी कंपनी की वॉशिंग मशीन और इसको जो दोस्तों हमारी धोने वाली मोटर होती है, जैसे इसको हम चलाते हैं तो हमारी जो मोटर वो दोस्तों चल नहीं रही है, बाकी गुन गुन की आवाज़ कर रही है। ठीक है, तो आज हम चेक करने वाले हैं कि अगर ये कंडीशन हमारी वॉशिंग मशीन में होती है तो उस वॉशिंग मशीन में क्या प्रॉब्लम होती है। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अब मैं दिखा देता हूँ, जैसे ही हम यहाँ बटन दबाते हैं तो हमारी जो मोटर है वो पिन पिन की आवाज कर रही है, देख सकते हैं। तो इसको थोड़ा सा इशारा देंगे, ये फिर भी नहीं चल रही है, यानी कि से हमारी मोटर चली है। ठीक है, तो इस कंडीशन में हमें क्या करना होगा। तो सबसे पहले हमें तो दोस्तों सबसे पहले इस मोटर को चेक करने के लिए हमें यह चेक करना होगा कि इसका जो हमारा वॉशिंग मशीन का कंडेंसर होता है वो सही है या फिर खराब है। ठीक है, तो उसके लिए दोस्तों ये हमारे दो पर्पल ये वाले जो तार है, इस मोटर के जो कंडेंसर के तार है वो पहले से मैंने छीन रखे हैं। और इस प्रकार से हम यहाँ लगा के चेक करेंगे कि हमारी जो मोटर है वो डायरेक्टली लोड लेगी या नहीं लेगी। तो दोस्तों कंडेंसर लगाने के बाद भी हमारी मोटर पे कोई भी किसी प्रकार का असर नहीं पहुंच रहा है, वो इसी प्रकार से कर रही है गुनगुन की। ठीक है, यानी कि एक साइड को तो ठीक चलने लगी और दूसरी साइड जो है मोटर की वो गुनगुन की आवाज हो रही है, देख सकते हैं इस प्रकार से। ठीक है, तो इस कंडीशन में दोस्तों हमारी जो मोटर है वो डायरेक्टली खराब होती है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। वॉशिंग मशीन में हमारी मोटर खराब है तो इस कंडीशन में आप लोग मोटर को रिप्लेस कर दीजिए और आपकी जो वॉशिंग मशीन है वो तुरंत ही ठीक हो जाएगी। तो मैं मानता हूँ वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगी, बहुत ही जबरदस्त होगी। तो आज के लिए धन्यवाद।